Now, I Excellent. would like to request our expert panelist, Dr. Varun Chhachar, to please enlighten us on this topic. Sir, if you please do the honors. Thank you, Akash. Honorable Vice Chancellor, Professor S.K. Bhatnagar, sir, Ram Manohar Lohia National Law University, Honorable Central Information Commissioner, Shri Suresh Chandraji, Honorable Sri Ramesh Gariaji, Central University in charge, and Organizational Secretary of Eastern UP, the ABVP, Dr. Manoj Kumarji, the host of the event, and student convener Akash Raj Chauhanji. Thank you so much for inviting me on this particular topic of right to information and good governance. I am extremely thankful to the Honorable Vice Chancellor that he has given his consent for this particular webinar on the topic right to information and good governance, because right to information is a very, very important kind of a criteria in any of the democracy throughout the world. If I'll have to see this particular concept of right to information, let me apprise you of a very important fact that this particular enunciation of freedom of speech and expression and right to know not only developed from the democracies throughout the world, but it developed from the general consciousness of the masses. It developed from the general manifestations of the thoughts. How it developed with the general manifestations of thought, it can be understood from the very first Freedom of Information Act in the United States for the whole of the world, which is known as Freedom of Information Act of 1966 in the United States, which has started the debate all across the world, wherein people started talking about right to know and right to understand the deliberations of the governance. जब हम बात करते हैं गवर्नेंस की, तो वहाँ एक बहुत बड़ा एक इशू डेवलप होता है. अमेरिकन डेमोक्रेसी में वो इशू डेवलप हुआ, और उन्होंने 1966 में जब फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट को इनैक्ट किया, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम द होल ऑफ द वर्ल्ड वॉज थिंकिंग अबाउट राइट टू नो एंड हाउ दिस नोशन ऑफ राइट टू नो इफेक्चुएट विद द जनरल कॉन्शियसनेस ऑफ द मासेस. इन दिस कॉन्टेक्स्ट the Indian Supreme Court had started a debate on this particular aspect in 1973 in Barrington Coleman versus Union of India, when Justice Matthews specifically started this constitutional notion of right to know and held that Article 19 of the Constitution of India includes right to know. Now that was the first deliberation. Just see the development. It started way back in 1966 in the United States, when we have a full-fledged act for disclosing information, and that was freedom of information. And on the other hand, in 1973, the Honorable Supreme Court of India started a new kind of debate, wherein the Supreme Court held that right to know is part and parcel of freedom of speech and expression. So, जब पहली बार भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने ये 1973 में कहा कि सूचना का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार है, तो ये डिबेट अपने आप में बहुत ही फ्रूटफुल और बहुत ही क्वालिटेटिव डिबेट है. क्योंकि जैसा आदरणीय कुलपति जी ने कहा, और उन्होंने बताया कि राइट टू वोट एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, और राइट टू वोट के साथ ये भी जानना बहुत जरूरी है कि हमारा कैंडिडेट कौन है. As a voter, I have every right to know the antecedents of each and every candidate who is contesting an election. ये हमारा election reform का part है. आज जब हम कहते हैं हमारी संसद में 70% लोग ऐसे बैठे हैं जो highly qualified हैं, जब हम कहते हैं 80% लोग ऐसे हैं जो law graduate हैं, तो ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात होती है. हमारी संस्थाओं में जब अच्छे qualitatively educated लोग आते हैं, तो उससे governance पे अपने आप impact आता है. तो इसीलिए एक वोटर के लिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो दैट यू नो व्हाट आर द एंटीसीडेंट्स ऑफ अ कैंडिडेट हु इज कंटेस्टिंग एन इलेक्शन. देन चंद्रा साहब वाज टॉकिंग अबाउट एन नंबर ऑफ ज्यूरिसप्रूडेंसेस, एंड व्हेन ही स्टार्टेड हिज लेक्चर ही टॉक्ड अबाउट वन इंपॉर्टेंट थिंग, एंड दैट इज लीगली ट्रेंड पर्सन. वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट पर्टिकुलर डेलिबरेशन
that if a person is not legally trained, most of the time, you know, I had some deliberations with n number of people throughout India, and they used to ask that what is competent authority and what is a public authority. Now, these are two very, very important kind of a criteria. Now, by the virtue of the RTI Act, competent authority and public authority, both are very, very relevant and very, very important statutory principles. And let me tell you this fact, that if these two statutory principles doesn't have legally trained mind, then it becomes very difficult for them to dispense information and to dispense justice to the people. क्योंकि अगर आपको जनता तक न्याय पहुंचाना है तो जो भी ट्रेंड लीगली ट्रेंड व्यक्ति है उसी का पब्लिक अथॉरिटी होना आवश्यक है, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होना आवश्यक है. उनको पता होना चाहिए कि किस संदर्भ में सूचना मांगी गई है और उस संदर्भ का क्या लोक नीति से नाता है. आदरणीय गरिया जी ने एक बहुत अच्छी बात कही और मुझे बहुत अच्छा लगा जब उन्होंने कहा कि एक संवाद की आवश्यकता, मैक्सिमम संवाद होना चाहिए. और जब हम संवाद की बात करते हैं तो मैं आपके समक्ष एक बात रखना चाहता हूं, क्योंकि आज हमारा डिस्कोर्स राइट टू इंफॉर्मेशन एंड गुड गवर्नेंस है. व्हेन पीपल डज नॉट हैव एक्सेस टू जस्टिस, दे मे नेवर बी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट इन द डिकोटमी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. वो जो कोरोलरी है संवाद, वो जो कोरोलरी है डिस्पेंसेशन ऑफ नॉलेज की, वो जो कोरोलरी है डिस्पेंसेशन ऑफ इंफॉर्मेशन की. जब तक लोग संवाद नहीं करेंगे तब तक इंफॉर्मेशन कैसे पहुंचेगी. इसीलिए जैसा हमारे सूचना आयुक्त जी ने भी कहा कि सुमोटू डिस्क्लोजर्स बढ़ रहे हैं. सेक्शन 4 आरटीआई का सुमोटू डिस्क्लोजर्स के बारे में बात करता है और मुझे कहते हुए कोई संकोच नहीं है, और मैं लगातार रिसर्च करता हूं आरटीआई पे. लगभग 10 साल हो गए, 2010 में मैंने आरटीआई के टॉपिक पे अपना रजिस्ट्रेशन किया था आरटीआई में, और लगभग इस 9.5 साल की टीचिंग में मैं जो समझ पाया हूं चीज़ों को और देख रहा हूं सरकारों को, मैं आज देख रहा हूं कि हमारी सरकार ने सुमोटू डिस्क्लोजर को काफ़ी बढ़ावा दिया है. इलेक्ट्रॉनिकली हर वेबसाइट पे, अगर मैं अपनी विश्वविद्यालय की वेबसाइट कहूँ, लेट मी स्टार्ट विद माई वेबसाइट, लखनऊ यूनिवर्सिटी वेबसाइट, हमारी हर चीज ऑनलाइन है. और जितना ज्यादा डिस्क्लोजर बढ़ेगा, ऐसे ही आप देखिए नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज हैं, उनकी सारी इंफॉर्मेशन ऑनलाइन. तो जितना सुमोटू डिस्क्लोजर बढ़ेगा, ऐसे ही पब्लिक इंस्टीट्यूशंस जितने ज्यादा सुमोटू डिस्क्लोजर बढ़ाएंगे, उतना हमारे यहाँ गुड गवर्नेंस बढ़ेगी. क्योंकि आरटीआई अपने आप का मुझे, आरटीआई का उद्देश्य क्या है, व्हाई वी नीड आरटीआई, फॉर द डिस्क्लोजर ऑफ द इंफॉर्मेशन. लेकिन यदि इंफॉर्मेशन ऑलरेडी डिस्क्लोज है वेबसाइट्स concerned public authorities, so we don't need any kind of mechanism by the virtue of which we need any mechanism for seeking information. Kyunki hamari sarkar ne to sabhi kuch online kar diya hai, sab kuch disclosure mein hai. Jitna jyada disclosure badhega, jitna jyada samvad badhega, utna jyada hum RTI ko sashakt karenge, majboot karenge. Kyunki RTI koi personal grievance ko satisfy karne ka mechanism nahi. The objective of Right to Information Act 2005 is to seek information. That's it. लेकिन जब उसका misuse होना शुरू होता है, जैसा गड़िया जी ने भी कहा और हमारे आदरणीय मुख्य सूचना आदरणीय सूचना आयुक्त जी ने भी कहा कि जो reform और pendency है, जो reform और pendency है उसका अपना एक criteria है, और वो क्राइटेरिया अपने आप में बहुत स्ट्रॉन्ग क्राइटेरिया. हम जुडिशियल रिफॉर्म के बारे में भी बात करते हैं और देखते हैं और समझते हैं कि हमारे पास डॉकेट एक्सप्लोजन बढ़ता जा रहा है. गड़िया जी ने कहा कि बहुत हद तक पेंडेंसी बढ़ रही है, और पेंडेंसी बढ़ने की वजह से अगर लॉ कमीशन की रिपोर्ट को देखें तो मोर देन 3 करोड़ केसेज आर पेंडिंग इन डिफरेंट हायरार्की ऑफ कोर्ट्स. इफ द सिचुएशन इज सच, वी नीड टू अपॉइंट मोर जजेस, वी नीड टू डेवलप इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट ऑफ द कोर्ट्स, वी नीड टू रिड्यूस पेंडेंसी, and we need to reduce that docket explosion, which is a very serious kind of a disease in judicial dispensation. ab yahi ye cheez agar hum jab RTI ke daire mein laate hain aur koi information hum mangte hain to usme jaise hum collegium ke vishay mein le, wo bhi ek bada important criteria. aur yahan hum kyunki samvad kar rahe hain right to information and administration of justice pe, aur meri research hai is area mein, to main ye dekhta hu ki collegium ko leke maine apni jab phd research submit ki 2015 mein, to maine usme kaha कि द ऑफिस ऑफ द सीजीआई मस्ट कम अंडर द परव्यू ऑफ द आरटीआई एक्ट.
इससे हमारा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम मजबूत होगा। 19 में सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया सीपीआईओ सुभाष चंद्र अग्रवाल वर्सेस सीपीआईओ सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट ने यह माना कि कॉलेजियम की डिलीबरेशन पब्लिक होनी बहुत आवश्यक। अब आप जब इस देश में यू नो व्हेन यू सी दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट ऑफ डेवलपमेंट ऑफ सीकिंग जस्टिस एंड डेवलपमेंट ऑफ डिस्क्लोजर ऑफ इंफॉर्मेशन, तो आपको लगेगा कि हम और देशों से बहुत आगे हैं, क्योंकि हमारे यहां कोई ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत अब ज्यादा व्यवस्थाएं बची नहीं। अब वो जमाने लद गए अंग्रेजी राज के जब ज्यादातर चीजें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत आती है। अब मैक्सिमम डिस्क्लोजर सेक्शन 4 आरटीआई एक्ट का स्पष्ट कर रहा है, सरकार की लोक नीति स्पष्ट है, दे हैव मेड इट क्लियर दैट ईच एंड एवरी इंस्टीट्यूशन ईच एंड एवरी पब्लिक इंस्टीट्यूशन मस्ट डिस्क्लोज इंफॉर्मेशन अपेरेंटली ऑन इट्स वेबसाइट एंड इट इज अवेलेबल। तो जो संवाद है, जो रिफॉर्मेटिव पैटर्न है, वो बढ़ेगा, क्योंकि मनरेगा है। मनरेगा में साहब आपने रोज नाम छिपे उस पर लिख दिया और पेमेंट दे दिया कैश, कौन जाने किसको पेमेंट दिया क्या किया। लेकिन अभी सरकार ने क्या कर दिया कि आपका आधार के साथ उसको लिंक कर, जब आधार के साथ लिंक हो जाएगा, बैंक खाता लिंक हो जाएगा, तो वो जिसके खाते में जाएगा अकाउंटेबिलिटी अपने आप बढ़ जाएगी, और वो आरटीआई के अंतर्गत है, पब्लिक इंस्टीट्यूशन है। आप पूछिए किस किस को कितना पैसा गया, कहां गया। तो हमको ये समझने की जरूरत है कि जितना ज्यादा चीजें पब्लिक डोमेन में आएंगी, उतना ज्यादा हमारा जो गवर्नेंस है वो मजबूत होगा। इस परिपेक्ष में मैं आई वुड लाइक टू मेक वेरी इंपॉर्टेंट डेलिबरेशन बिफोर द लर्नेड वाइस चांसलर एंड द लर्नेड सुरेश चंद्रा जी एंड द लर्नेड रमेश गरिया जी एंड डॉक्टर मनोज कुमार सर, दैट यू नीड टू फोकस ऑन वन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट। सुप्रीम कोर्ट टाइम एंड अगेन, इट इज नॉट ओनली वन जजमेंट, बट देर इज अ प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स, फ्रॉम बेनेट एंड कॉलमन टू मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग टू जी टेलीफिल्म्स टू खनप्पा गंडैया वर्सेज एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश वर्सेज कैनरा बैंक, सीपीआईओ सुप्रीम कोर्ट वर्सेज सुभाष चंद्र अग्रवाल। वी हैव सीन इनॉर्मस जजमेंट्स एंड प्लेथोरा ऑफ जजमेंट्स फ्रॉम द सुप्रीम। हम ये भी देख रहे हैं कि अगर आंसर शीट किसी बच्चे को चाहिए पब्लिक यूनिवर्सिटी से, तो नाउ इट इज अ राइट, इट इज अ फंडामेंटल राइट। द सुप्रीम कोर्ट हेल्ड दैट आंसर स्क्रिप्ट शुड बी मेड अवेलेबल टू द स्टूडेंट। Now, when the Supreme Court says so, it says that it is a fundamental right, subject to reasonable restrictions. क्योंकि यहाँ जब हम State of Andhra Pradesh का versus Canara Bank का case देखते हैं, तो Supreme Court ने कहा कि right to information is not an absolute right. It is not an absolute right. It is subject to reasonable restrictions. और जब हम RTI Act 2005 भी पढ़ते हैं, तो Section 8 उस limitations को बहुत अच्छे से describe करता है। हम उसे देखने का और समझने का जब प्रयास करते हैं, आदित्य बंदोपाध्याय के केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि आंसर शीट जो है वो स्टूडेंट को मिलना चाहिए और ये एक फंडामेंटल राइट है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो कॉस्ट है उसके ऊपर वो उसको बियर करना पड़ेगा, एंड दैट इज समथिंग विच इज वेरी वेरी नॉर्मल कोर्स। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि मिसयूज बढ़ रहा है पर्सनल ग्रेटिफिकेशन के लिए, आरटीआई फाइल की समय समय पर मैं सीआईसी को देखता हूँ, सीआईसी रेप्रिमेंट करती है, मैं चंद्रा साहब के भी ऑर्डर्स को देखता हूँ, चंद्रा साहब मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत अच्छा जुरिसप्रूडेंस डेवलप करते हैं और बताते हैं बातों को, दो तीन जजमेंट्स में चंद्रा साहब के भी रेफर करूंगा। तो और अदरवाइज भी सीआईसी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन बहुत बेहतरीन तरीके से समय समय पर जो भी सो कॉल्ड एक्टिविस्ट है उनको ये बताता है कि ये ग्रीवांस रेड्रेसल मैकेनिज्म नहीं है आरटीआई, ये सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन को सीक करने का माध्यम है और आप उसको वैसे ही लें, क्योंकि इसके लिए तो हमारे पास बहुत सारी क्वाजाई जुडिशियल बॉडीज हैं और बहुत सारी हमारे पास एग्जीक्यूटिव बॉडीज हैं जो डिस्पेंस करती हैं सारी ग्रीवांस को। तो यहां जब हम उस पर्सपेक्टिव से थोड़ा आगे बढ़ते हैं, तो आरटीआई को जस्टिस लुइस ब्रेंडन का मैं कहूंगा, हमारे चंद्रा साहब ने रेफर किया यूएस सुप्रीम कोर्ट को, मैं भी रेफर करना चाहता हूं, जस्टिस लुइस ब्रेंडन कहते हैं सनशाइन इज द बेस्ट डिसइंफेक्टेंट, सनशाइन इज द बेस्ट डिसइंफेक्टेंट। तो जितना सूर्य का प्रकाश होगा उतना ज्यादा अंधेरा घटेगा,
और यही हमारे पब्लिक इंस्टीट्यूशंस को, पब्लिक अथॉरिटीज को चाहिए कि वो ज्यादा से ज्यादा सनशाइन दें, ज्यादा से ज्यादा सुमोटू डिस्क्लोजर करें, ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन अपनी वेबसाइट पर रखें। जब ऐसा होगा तो लुईस ब्रेंडन ने जो कहा वो अपने आप में यथार्थ हो जाए। दैट इज समथिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नाउ एट दिस जंक्शन इट इज माई, आई थिंक इट इज माई ड्यूटी बींग अ रिसर्चर ऑन आरटीआई, let me tell you this fact that RTI is a fundamental right as well as it is a statutory fundamental right by the virtue of the pronouncements given by the Honorable Supreme Court, and a statutory right by the virtue of Right to Information Act 2005. Now when we combine both of them, then it is important to understand that right to information since 2005, in last 15 years, showed a positive transgression in the administration of justice. That positive transgression was developed by the general consciousness of the masses. जैसा गड़िया साहब ने कहा कि awareness बढ़ाने की जरूरत है, मैं भी एक आरटीआई एक्टिविस्ट होने के नाते और एक आरटीआई रिसर्चर होने के नाते बहुत सारी चीजों को देखता समझता हूं, और मुझे लगता है कि वो समय अब आ गया हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को अवेयर करें कि वो लोकनीति के विषय में जाने। और जब लोकनीति अपने आप स्पष्ट हो जाएगी सारी वेबसाइट्स पे, क्योंकि हम ई गवर्नेंस की तरफ जा रहे हैं, हर जगह अब धीरे धीरे वेबसाइट्स पूरी तरह से डेवलप्ड हो चुकी हैं, पूरा धीरे धीरे सारी इंफॉर्मेशन आ रही है। मैं देख रहा था अभी पिछले दिनों एक रिसर्च में यूपी गवर्नमेंट के लिए कर रहा था, तो मैंने देखा कि हमारे यहाँ जो यूपी रेवेन्यू बोर्ड है उनके पास पूरा रिकॉर्ड है, एक एक खसरे का रिकॉर्ड है उनके पास एक एक खसरे का, लगभग 7.5 करोड़ से ऊपर का डेटा उनके पास है, एक एक कौन कहाँ किसके पास आम का पेड़ है, किसके पास पीपल का, एवरी रिकॉर्ड इज विद द गाम। जस्ट सी, दिस इज वॉट इज अ ब्यूटी। आई वेंट टू आई टी अहमदाबाद, इनकम टैक्स एपेलेट ट्रिब्यूनल अहमदाबाद फॉर research I am doing with for a project I am doing with the UP government, and I come to know that they are dispensing every order through video conferencing. I went to Central Information Commission and I saw that every bench is now open on net, so URL pe available hai. To is tarah ka jo development hai, aap dekhiye, is development ke liye ab aapko apna khasre pe jana hai, aapko apni property check karni hai, aap jayenge seedhe website pe and you will check it. This is what is Sumoto disclosure. This is what is Sushasan, good governance, and we will have to focus on this. और जब जब गवर्नमेंट इस सुशासन से हटेंगी तो आरटीआई हमारे लिए एक मजबूत सशक्त टूल होगा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को पाने, और जब जब चीजें सुमोटो डिस्क्लोजर में आएंगी तब तक हम इसको बहुत अच्छे तरीके से और समझेंगे। यहां मैं एक बड़ा इंटरेस्टिंग जजमेंट है एनपीसीआई का, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में इंफॉर्मेशन कमिश्नर सुरेश चंद्रा जी ने की बेंच ने वो ऑर्डर डिलीवर किया है, बड़ा इंटरेस्टिंग ऑर्डर है। इंस्टीट्यूशन कह रहा है, नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, रिसेंट जजमेंट है 2019 का, वो कह रहा है कि साहब हम अपनी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं करेंगे, हम पब्लिक अथॉरिटी नहीं। सीआईसी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ये कह रहा है, द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन एंड इंफॉर्मेशन कमिश्नर सुरेश चंद्रा जी in his order specifically held that NPCI is a public authority. He expanded the horizon of NPCI, and when he expanded the horizon of NCPI, he not only discussed that particular corollary which was rendered by Justice V.R. Krishna Iyer in Som Prakash Rekhi, but also he made it clear that wherever there is substantially funded aspect from the government, wherever there is administrative capacity of the governance, then in such circumstances it is clear that the office is public authority. Unhone us jurisprudence ko expand kiya aur unhone kaha ke aapki janta ke prati jawabdehi hai kyunki aap ek public limited company. To RTI ke daire mein, jab public authority ke daire mein zyada tar public limited companies aayengi, to hamara jo पब्लिक डिस्क्लोजर है वो गुड गवर्नेंस की तरफ जाएगा, क्योंकि अब किसी के पास कोई इंफॉर्मेशन छुपाने के लिए नहीं रहेगी। ऐसे जैसे नीरज शर्मा जी का जजमेंट अभी सर ने बताया, जिसमें रिजर्व बैंक
का कंट्रोल है अपने डेलिब्रेशंस पर, और वहाँ कुछ इंफॉर्मेशन है जो डिमोनेटाइजेशन से रिलेटेड है और उस इंफॉर्मेशन में डिले हो रहा है, तो सीआईसी ने कहा, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन ने कहा, लर्नेड सुरेश चंद्रा साहब वाज आल्सो मेंबर ऑफ दैट बेंच एंड ही सेड दैट इंफॉर्मेशन मस्ट बी गिवन सब्जेक्ट टू कंडीशन, जहाँ नेशनल इंटीग्रेशन का मामला है वहाँ इंफॉर्मेशन बाय द वर्च्यू ऑफ सेक्शन 8 ऑफ आरटीआई एक्ट डिस्क्लोजर नहीं किया जा सकता, क्योंकि सॉवरेनिटी का मामला है, नेशनल इंपॉर्टेंस का मामला है, लेकिन उससे अलग जितनी भी इंफॉर्मेशन जो पब्लिक डोमेन के लिए बनी है उस चीज को आप इंफॉर्मेशन को आप दे सकते हैं और उससे कोई दिक्कत नहीं है, और वो इंफॉर्मेशन डिस्पेंस की आरबीआई ने, लेकिन जो नेशनल इंपॉर्टेंस से रिलेटेड मामला, जो सॉवरेनिटी से रिलेटेड मामला, उस पर आप इंफॉर्मेशन नहीं मांग सकते, दैट इज समथिंग विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट यू मस्ट कीप इन माइंड बिकॉज दैट इज व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द एक्ट. सिमिलरली एक डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स का भी केस है, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है, और यहाँ एक केस इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि कितना डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स अपनी इंफॉर्मेशन को पब्लिक तक पहुँचाएगा. इसको लेकर जब एक्टिविस्ट अपनी बात रखते हैं तो सीआईसी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन इस विषय में स्पष्ट रूप से कहता है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि इफ़ यू आर पब्लिक अथॉरिटी By the virtue of Section 2F of the RTI Act, you must disclose it because that is what is good governance. And if you do not do so, the whole purpose of the Act and the whole purpose of freedom of speech and expression becomes frustrated. So, it is important to understand at this juncture, like MIL ka bhi case hai, Mumbai International Airport Authority Limited. Wahan bhi Suresh Chandra ji ne bahut acha judgment diya hai. Main dekh raha tha recent judgment hai 2019 ke last mein diya hai. डिवीजन बेंच का जजमेंट है शायद, और मैं देख रहा था कि वहां उन्होंने कहा कि जब कोई इंफॉर्मेशन पब्लिक अथॉरिटी के दायरे में नहीं और जब कोई इंफॉर्मेशन सेक्शन 8 की एग्जेम्पशंस की लिमिट में आ रही और जब कोई इंफॉर्मेशन नेशनल इंटरेस्ट या पब्लिक इंटरेस्ट के दायरे में नहीं है, तो आप सो कॉल्ड आरटीआई एक्टिविस्ट बनकर यू कैनॉट gratify your own interest in the light of the act. Or maybe pichle dinon mein is vishay par ek research kar raha tha, maine ek article publish kiya Delhi University se misuse of RTI pe, to maine lagbhag 78 judgments usme refer kiye aur maine ye bataya ki kis tarah misuse badh raha, kis tarah aap sarkari adhikariyon ko pareshan kar rahe hain jo activist. Ye bhi ek cheez hai dekhni padegi, jahan 90% हम जस्टिस डिलीवरी सिस्टम को मजबूत कर रहे हैं वहां 10% थोड़ी दिक्कतें भी आ रही हैं, और उनको एक चैलेंज के रूप में हमें देखना पड़ेगा आगे आने वाले समय में कि हम उनको कैसे टैकल कर सकते हैं, क्योंकि अभी एक्ट नया है. इट इज ओनली 15 ईयर्स सिंस वी हैव स्टार्टेड विद राइट टू इंफॉर्मेशन. नाउ ऑन दिस पर्टिकुलर नोट, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है कि चाहे वो लेजिस्लेचर हो, चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो और चाहे वो जुडिशरी हो, हमारे तीनों ऑर्गन्स ऑफ दिस, उनको ज्यादा से ज्यादा सुमो टू डिस्क्लोजर्स बढ़ाने चाहिए, ऐसा मेरा मानना है. क्योंकि जितना लेजिस्लेचर सुमो टू डिस्क्लोजर बढ़ाएगा, जैसे हम अपनी लोकसभा की वेबसाइट देखते हैं एवरी इंफॉर्मेशन, कौन सा बिल आ रहा है, क्या क्या चीजें हैं, राज्यसभा की वेबसाइट देखते हैं सारी इंफॉर्मेशन, और वैसे ही जब हम एग्जीक्यूटिव पे आते हैं तो हम देखते हैं कि थोड़ा कहीं ना कहीं लैक लस्टर है, क्योंकि एग्जीक्यूटिव क्या कर रहा है, अपनी इंफॉर्मेशन को वो सप्रेस करना है, वो कुछ हर चीजों को थोड़ा पर्दे के पीछे भी रखना, वो चीज़ थोड़ा सा हमको एक चैलेंज के रूप में देखनी होगी. और ये एक एकेडमिक पेरूसल है और ये एक एकेडमिक एस्पेक्ट है, और इस एकेडमिक एस्पेक्ट के बाद ये गवर्नेंस का भी पार्ट है, हमको वी विल हैव टू अंडरस्टैंड दिस पर्टिकुलर एस्पेक्ट इन दैट कॉन्टेक्स्ट, दैट एग्जीक्यूटिव मस्ट नॉट रेफ्रेन फ्रॉम डिस्क्लोजिंग इन्फॉर्मेशन, रैदर दे मस्ट ऑलवेज बी ओपन टू इन्फॉर्मेशन बिकॉज इन्फॉर्मेशन इज फॉर द पब्लिक एट लार्ज एंड दैट इज वॉट इज द वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ द आरटीआई. वहीं जुडिशरी को अभी मैंने आपके समक्ष बताया कि जुडिशरी ने तो एक लंबे समय तक हमारी हायर जुडिशरी ने कहा कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, और वो सही भी है, लेकिन कुछ कॉलेजियम ऑफ डेलिब्रेशन को लेकर एक बहुत लंबी डिबेट हमारे यहाँ रही है कि क्या डेलिब्रेशंस कॉलेजियम की पब्लिक होनी चाहिए, कितने लोग जज बनाए जाते हैं, कैसे क्या वो सिस्टम होना चाहिए. हमारे फॉर्मर लॉ सेक्रेटरी भी यहाँ हैं, सुरेश चंद्रा जी, मैं उनका सम्मान करता हूँ और वो इन डेलिब्रेशंस को समझते भी, और मैं तो अक्सर इस पर लेख लिखता हूँ और अक्सर क्रिटिसिज्म भी रहता है मेरा कि जो
जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स हैं उसमें हमको और पारदर्शिता की आवश्यकता। और अब खैर सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को बहुत अच्छे से माना है और समझा है, और 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट सॉरी सुभाष चंद्र अग्रवाल वर्सेज सीपीआई और सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि अब सारी जो कॉलेजियम की डिलीबरेशंस हैं दे आर नाउ ओपन टू पब्लिक, और समय समय पर आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे सारी डिलीबरेशंस को देखते भी हैं। देखिए ये सुशासन है, धीरे धीरे अब सारी चीज़ें हमारे सामने आएंगी, और जब हम धीरे धीरे सब चीज़ों को देखने और समझने का प्रयास करेंगे तो हमको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी, और जब हमको इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो जो जिज्ञासा है किसी भी व्यक्ति के मन में कि कैसे हो रहा है क्या हो रहा है पब्लिक पॉलिसी, क्योंकि वो जो फाइल नोटिंग है, मुझे याद है मैं 4 साल पहले एक लेख लिख रहा था दिल्ली विश्वविद्यालय के लिए, वो पब्लिश हुआ था फाइल नोटिंग पे, तो वो जो लेफ्ट हैंड साइड है, वो जो हरे से पेज की लेफ्ट हैंड साइड होती है जो एग्जीक्यूटिव्स यूज करते हैं, वो क्या लिख रहे हैं वो उसको ओपन नहीं करना है। बट नाउ बाय द वर्च्यू ऑफ दिस एक्ट नाउ इट इज इन पब्लिक डिस्प्ले, नाउ दे विल हैव टू शो दैट हाउ द पॉलिसी डिसीजन हैज बीन, एंड दैट इज व्हाट इज द ब्यूटी ऑफ द एक्ट, कि हर वो फाइल नोटिंग अब स्पष्ट होगी कि कैसे और किन परिस्थितियों में किसी डिसीजन पर हम पहुंचे हैं। मुझे लगता है कि मैं आप सब लोगों का ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि हम वैसे ही आगे जा रहे हैं, और आकाश की तरफ से मुझे मैसेज भी आ रहा है, आई कैन अंडरस्टैंड, तो आई कैन अंडरस्टैंड दिस, एंड दैट इज़ हाउ आई बिलीव दैट टेकिंग दिस पर्टिकुलर नोशन ऑफ राइट टू इंफॉर्मेशन एंड गुड गवर्नेंस, मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा ये बात कहकर के इट इज़ इम्पोर्टेंट for all of us to understand, the more we disclose information, the more we give sumo to disclosures by the virtue of section 4 of the RTI Act, the more we will have good governance. And I believe that access to justice is prerequisite to administration of justice, and the duty of the state must always be to give more access to information so that we can have good and qualitative governance, and that is what is my contention. Thank you so much, the Honorable Vice Chancellor, the Honorable Ramesh Garia, Dr. Manoj Kumar sir, and Akash ji for inviting me for this discourse. I'll be in depth. Thank you so much.